जय श्री राम। यह एक कंटकारी का पौधा है और इसको आप स्टोर वगैरह पे जाते हो, खांसी किसी का खांसी हो रही, किसी का शुगर, दोनों की ये दवाई है। आप मैदान में जाइए, गांव से बाहर निकलते ही आपको कहीं भी मिल जाएगी। ये 200 ग्राम के करीब तोड़ के लाइए। इसको कूट के अच्छी तरह साफ करके और मिट्टी के बर्तन में 1 लीटर पानी में आप उबालिए। एक हिस्सा रहने पर इसको शीशी में छान कर डालिए और 1 चम्मच सुबह शाम दोपहर लीजिए। दोनों बीमारियों को जड़ से ख़त्म कर देगी।